हेलो हेलो वेलकम बैक फॉर द डे टू ऑफ द यूनिटी कप 2024 सीजन टू। दिस इज द फर्स्ट मैच ऑफ टुडे। वी आर गोइंग टू हैव 12 लीग मैचेस टुडे एंड दिस इज द फर्स्ट वन ऑफ देम। विक्रम पांड्या स्टार्ट्स हिज इनिंग्स विद द बाउंड्री। The match is between Beacon Blazers versus Rashi Rockstars, and Rashi Rockstars, they had won the toss and they opted to bowl first. And after the end of first over, the score is 8 runs for the loss of one wicket. The opening batsman Swapnil got out. The score is 8. The two batsmen on the crease are Vishal and Vikram. Both the teams are near the bottom of the table. Beacon Blazers are last in the table, whereas Rashi Rockstars are sixth in the points table as of now. First over, 8 runs. To bowl the second over, it's going to be Prasanna from Rashi Rockstars. And he was hit wicket. Vishal is walking back. He hit the bat on the stumps. Now the next batsman, Samkit, on strike. A good shot, and there was a chance. Prasanna had the opportunity, but he has missed it. Full toss. This time it's a maximum, first six of the innings, first six of the match, and first six of day two. From the bat of Samkit, the score is 14 for two wickets. A good shot on the leg side, only for a single. Score moves on to 15 runs. A low full toss, but very well hit by Vikram. Goes down on his knees and hits it through the line on the offside for a maximum. A no ball.
The score is 22. And now it is going to be a free hit. Good shot. And a boundary to finish the over. Vikram is looking in good touch. And the score is 26. 26 after two overs. Both these batsmen are looking in good touch. First match of the morning, first match of day two. Next bowler is Baldau. What a shot! A brilliant shot by Samket. The ball was in his slot and he has picked it nicely. Good shot by Samket. Score is 32. A good comeback by Baldau. A dot ball after the six. This is another maximum. Samket is looking in fine touch over here. He is continuing his form from the last night. Full toss, low full toss, and there was a chance. This was a big wicket. Second catch dropped off Samket. Big outside edge, but good running by Vikram and Samket. Sneaked a single over there. The score is 39. A no ball. And a free hit. Free hit. Score is 41 after three overs. A good start by Beacon Blazers. After losing the first wicket in the very first over, they have steadied the ship, and a good partnership between these two batsmen, Samket and Vikram. And now if there's going to be one bowler who can break this partnership, it's going to be Samket Shah. Now he comes into the attack. Let's see if he can provide a breakthrough. Very good shot. Off the front foot, through the offside for a six. This time off the back foot. He waited for the short delivery. Playing with the bowler's mind there, Vikram. Back-to-back sixes. Another good shot off the back foot. Three sixes in a row. Vikram Pandey is not going to stop over here. He is looking in red-hot form. A good delivery and a dot ball. The score is 59. A big shot on the roof, only a single. The score moves on to 60 runs. Good shot by Samket. Keeps it down to a single. After four overs, the score is 61. 20 runs coming off the last over. Samket Shah won't be happy with his bowling. 61 after four overs. Next bowler is Anand. He's the leading wicket taker of this tournament so far. Anand Singh. Could be a run out chance and he's gone. Samket. Run out by Samket. Direct hit. Samket walks back and second wicket for Rashi Rockstars. A breakthrough provided by Samket through his fielding effort. Next batsman, Samket. Sorry, Mayank.
and a white ball. A bias in the form of extra, so good running between the wickets. A clean shot, effortless shot by Mayank Sarvaiya. What a way to announce that he's on the crease. First ball comes down the track and a six. Tries to play the same shot, but only a single this time. The score is 70 runs. No ball called by the umpire. There could be a run out chance, but good running by Mayank. A no ball and an extra run. Score is 72 and a free hit. Only a single off the free hit. Two balls to go in this over. Cleanly. What a pickup shot by Vikram. Boundary off the back foot. This time off the front foot. Vikram Pandey. 83 is the score after 5 overs. The score is 83. Good catch by Harshit on the boundary ropes. Mayank walks back and another Mayank comes in. Last 5 balls of the innings. The score is 83. Another wicket. So catching practice by both the Mayank. Now it is Mohit, next batsman. So both the Pandeys on strike. Last 4 deliveries of the innings. Score is 83. This could be a hat-trick. And a hat-trick. Yes, taking 3 wickets off the first 3 balls. And now Vikram won't be happy with his partners because he is waiting on the non-strikers and hasn't faced the delivery of the last over. He needs strike. He needs to be on the batting end. Last 3 balls of the innings. Vicky on strike. Vicky does a good job. Brings back Vikram on strike. Last 2 deliveries of the innings. Score is 84. And a 6. This is why Vikram wanted the strike. Score moves on to 90. Last ball. Another 6. Brilliant innings by Vikram Pandey. Not out. Good batting performance by Beacon Blazers. 96 is the score. And Vikram Pandey on 56. Not out. Good innings by the captain.
for the toss of the next match. Sairaj Raiders versus Akar Aces. Both the captains. Captain of Akar Aces and Sairaj Raiders, Sagar Damania. The toss is going to be between Akar Aces versus Sairaj Raiders. Kaun de raha hai call? So heads is the call by Akar Aces captain, and it is still another toss win by Sagar. बॉलिंग करेंगे तो कल आपने सारे मैचेस खेल के सारे जीते हैं, क्या लगता है आज दिन बदला है, क्या आपका फॉर्म कंटिन्यू रहेगा? दिन जरूर बदला, पर मेरा भाई नहीं बदला, मेरे भाई के सामने कोई स्ट्रेटजी नहीं। सो करण सर, आपका क्या स्ट्रेटजी रहने वाला है आज? कल आपकी टीम ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, सिर्फ एक मैच हारी थी शायद, बाकी सब आपने जीता था, तो आज क्या स्ट्रेटजी रखने वाले हैं, क्या कुछ चेंजेस आप करने वाले हैं टीम में? कल एक मैच पहला हारने के बाद हम लोगों ने बहुत अच्छा कमबैक किया है और दे आर दी टेबल टॉपर्स, सो हम लोग सोचेंगे अभी इनका भी जो विनिंग स्ट्रीक है वो बंद करा जाए और एक मैच जीत के खत्म कर दिया लेवल पे। सो ऑल द बेस्ट टू बोथ द टीम्स, बोथ द कैप्टेंस हाई ऑन कॉन्फिडेंस फॉर द फर्स्ट मैच। सो साईराज रेडर्स हैव वन द टॉस एंड दे विल बोल फर्स्ट। यहाँ पे सेकेंड इनिंग्स की शुरुआत होने वाली है। बैकयार्ड लाइफस्टाइल एंड एंटरटेनमेंट प्रेजेंट्स द यूनिटी कप 2024 सीजन टू का ये टूर्नामेंट चल रहा है, द यूनिटी कप, ब्रिंगिंग कम्युनिटीज टुगेदर थ्रू क्रिकेट। और मैं सारे स्पॉन्सर्स को तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा, ब्रॉडकास्टिंग पार्टनर साई स्टार हैथवे एंड स्पोर्ट्स पार्टनर 10x। सेकेंड इनिंग्स की शुरुआत, पहली गेंद और 6 रन। जब आप 97 का स्कोर चेस करने वाले हो तो ऐसी शुरुआत आपको चाहिए होती है। बढ़िया शॉट, और इस बार विकेट। अर्जुन ने कोशिश करी बैक टू बैक सिक्सेस लगाने की, लेकिन उनके सामने आ गए विक्रम। बढ़िया कैच और अर्जुन को चलता किया। अगले बैट्समैन है कैप्टन दीप रॉय। और ये विक्की की बढ़िया बॉलिंग, 6 रन पे 1 विकेट। ये कैच हो सकता है, जी हां, ये दीप रॉय ने क्या कर दिया है, ऐसा लगा के डबल माइंडेड हो गए हैं दीप, लेकिन अपनी विकेट गवा बैठे। बढ़िया कैच, एक और बार विक्रम, फील्डर बॉलर विक्की, पहली ओवर से ही 2 विकेट आ गए हैं। सिर्फ 4 बॉल हुए हैं और 2 विकेट गवा चुकी है राशि रॉकस्टार्स की टीम। अगले बैट्समैन हर्षित स्ट्राइक पे,
नो बॉल का इशारा अंपायर द्वारा और बढ़िया शॉट हर्षित का, स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड छक्का लगाया पहली गेंद पर, फ्री हिट डिलीवरी और ये बाउंड्री, सारे के सारे बाउंड्री फील्डर एक दूसरे को देखते हुए ये तेरा था करते हुए, लेकिन बॉल निकल गई, चौका देकर जाएगी, स्कोर है 17 रन। और ये वाइड बॉल, 18 रन आ चुके हैं अब तक इस ओवर से, आखिरी गेंद, ओवर की समाप्ति सिंगल के साथ, स्कोर है 19 रन्स, 19 रन राशि रॉकस्टार्स का स्कोर है एक ओवर के बाद, बढ़िया ओवर राशि रॉकस्टार्स के लिए 19 रन आए और उतनी ही बढ़िया ओवर बीकन ब्लेजर्स के लिए क्योंकि दो बड़े विकेट भी आए। मोहित पांडे अगले बॉलर, डॉट बॉल, स्कोर इज 19 for 2। ऑफ साइड पे खेल दिया है एक रन के लिए, स्कोर हो चुका है 20 रन। और ये क्लीन बोल्ड होते हुए यश, तीसरा विकेट मिला है बीकन ब्लेजर्स को। अगले बैट्समैन बलदाऊ नाविक, थोड़ी सी दबाव में नजर आती हुई राशि रॉकस्टार्स की टीम, 3 विकेट गवा चुकी है, 20 रन लगे हैं सिर्फ। और ये लो फुल टॉस था, शॉट अच्छा था लेकिन सिर्फ 1 रन मिलेगा, 21 स्कोर हो चुका है। एक और सिंगल हर्षित द्वारा, स्कोर है 22। और ये नो बॉल का इशारा अंपायर द्वारा, फ्री हिट खेलेंगे बलदाऊ, आगे आकर बड़ा शॉट लगाने का प्रयास था लेकिन डॉट बॉल, ओवर की समाप्ति, स्कोर है 23 रन्स, 2 ओवर के बाद 23 रन स्कोर है राशि रॉकस्टार्स का, 4 ओवर में उन्हें बनाने हैं 74 ये मैच जीतने के लिए। और रनों की गति को रोकने के लिए आए हैं विक्रम पांडे, बैटिंग के वक्त तो इनकी गति काफी तेज थी, देखना होगा बॉलिंग से क्या कमाल करते हैं। नो बॉल के साथ शुरुआत, फ्री हिट, अच्छी गेंद, यहां पे सिर्फ 1 रन मिलेगा, स्कोर है 25। ये कैच हो सकता था वहां पे, डॉट बॉल, डायरेक्ट हिट लगी जरूर थी लेकिन बैट्समैन क्रीज के अंदर, सिंगल के साथ स्कोर हो गया है 26। फुल टॉस गेंद और नतीजा 6 रन, सारे बैट्समैन यहां पे फुल टॉस बॉल पर छक्का मारने की काबिलियत रखते हैं और अगले ही बॉल पर आउट भी हो जाते हैं काफी बैट्समैन, जैसे कि हर्षित, खराब गेंद थी और खराब शॉट खेला हर्षित ने, अपनी विकेट गवा बैठे। स्कोर हो चुका है 32 रन्स, 4 विकेट गवा दी है राशि रॉकस्टार्स की टीम ने 32 के स्कोर पर। अगले बल्लेबाज हिमांशु अरोरा, वाइड के साथ शुरुआत,
आसानी से बैट्समैन क्रीज के अंदर। तीन ओवर के बाद स्कोर है 34 रन्स राशि रॉकस्टार्स का, चार विकेट के नुकसान पे। अगले तीन ओवर में बनाने हैं 63 रन्स, यानी कि 21 का रिक्वायर्ड रन रेट है हर एक ओवर से। अगले बॉलर मयंक, और ये विकी ने आसान सा कैच छोड़ा हिमांशु को एक जीवनदान मिलता हुआ। सिंगल के साथ स्कोर है 35। और ये डॉट बॉल, और ये नो बॉल। मयंक ने शॉर्ट पिच डिलीवरी, काफी शॉर्ट गेंद थी ये, और बलदाव ने बढ़िया शॉट लगाया 6 रन के लिए। स्कोर है 42। यॉर्कर लेंथ की गेंद थी ये फ्री हिट, एक रन मिलेगा। स्कोर हो चुका है 43। 15 बॉल में 54 रन चाहिए। और ये रन आउट, पांचवा विकेट गवा दिया है हिमांशु अरोरा। रन आउट, बैटिंग करने आए हैं संकेत नए बल्लेबाज। स्कोर हो चुका है 43 पे 5। फुल टॉस गेंद, बैठक शॉट लगाया बलदाव ने, बढ़िया शॉट ऑफ साइड पे 6 रन। एक और बार सेम शॉट लगाने का प्रयास था, डॉट बॉल। स्कोर है 49। दो ओवर में चाहिए 48। राशि रॉकस्टार्स को 12 बॉल में 48 रन बनाने हैं, अभी उनका स्कोर है 49, यानी कि जितना स्कोर उन्होंने चार ओवर में बनाया है उतना ही स्कोर अगले दो ओवर में बनाना है ये मैच जीतने के लिए। संकेत स्ट्राइक पर, जो अपनी पहली गेंद खेलेंगे। सामने मयंक सरवैया, बढ़िया शॉट संकेत का, पहले ही पढ़ लिया था छोटी गेंद है, बैकफुट पे गए, क्रीज के अंदर गए और 6 रन लगाया, बढ़िया शॉट। और ये नो बॉल, फ्री हिट डिलीवरी। 11 बॉल 41। एक और नो बॉल, 11 बॉल 40 रन, फ्री हिट है संकेत के लिए। 11 बॉल 40। एक रन है सिर्फ। 10 बॉल 39। एक रन आया। एक और बार स्कोर हो चुका है 59 और 38 रन चाहिए 9 बॉल में। डॉट बॉल, 8 बॉल में 38। एक और डॉट बॉल, 7 बॉल में 38 रन। बैक टू बैक डॉट डिलीवरीज, और ये वाइड। 7 बॉल 37, और ये नो बॉल है। नो बॉल पे रन आउट हो चुके हैं बलदाव। सात गेंदे, रन चाहिए 36।
बढ़िया डायरेक्ट हिट लगाया बाउंड्री से विक्रम ने, मयंक ने लगाया था डायरेक्ट हिट, माफी चाहूंगा। 7 बॉल 36, आनंद सिंह ऑन स्ट्राइक। एक और वाइड बॉल, 7 बॉल 35, डॉट बॉल, ओवर की समाप्ति। 6 गेंदे, रन चाहिए 35, 35 रन्स नीडेड ऑफ 6 डिलीवरीज। ये मैच जीतना है तो संकेत शाह को युवराज सिंह बनना होगा। संकेत को युवराज सिंह बनना होगा और स्वप्निल को स्टुअर्ट ब्रॉड। और ये कैच आउट, अपना तीसरा कैच लेते हुए विक्रम इस मैच का। स्वप्निल ने पहली बॉल पर सफलता दिलाई। 5 बॉल 35 रन चाहिए। बीकन ब्लेजर्स इस टूर्नामेंट में अपनी दूसरी जीत हासिल करने के काफी करीब। 5 बॉल 35, एक रन। 4 बॉल में 34 रन चाहिए। और ये वाइड बॉल, 4 बॉल 33। और ये 6 रन, बढ़िया शॉट आनंद का। 3 बॉल 27। और ये क्लीन बोल्ड आनंद सिंह, 8 विकेट गिर चुके हैं राशि रॉकस्टार्स के। अगले बल्लेबाज प्रसन्न, दो बॉल में 27 रन चाहिए। और ये वाइड बॉल, 6 रन लगाया बैक फुट पर जाकर। 6 रन लगाया लास्ट बॉल मैच का। एक और नो बॉल, काफी एक्स्ट्राज डाले हैं बीकन ब्लेजर्स ने। मैच जीत लिया है बीकन ब्लेजर्स ने, 17 रनों से ये मैच जीता। प्लेयर ऑफ द मैच सभी को पता है कौन होने वाले हैं।